नहीं, गलत जगह नहीं फेंकना, नहीं ऐसे नहीं फेंकना, इसको प्रॉपर पन्नी में बंद करके फेंकना है, वरना इन्फेक्शन और बढ़ेगा, जो हालत है और ज़्यादा खराब है। और कोई कपड़ा, कोई गंदी चीज़ नहीं यूज़ करनी। जब महीना लगता है ना, तो उसकी चक्कर में कोई भी गंदा कपड़ा यूज़ नहीं करना। ये पैड दे रहे हैं, ये एक ही बार यूज़ होगा और इसको दोबारा भी यूज़ नहीं करना, समझ रहे हो? अच्छे से समझ लो, और इसको कोई गलत जगह नहीं फेंकना, किसी बच्चे के हाथ ना लगे, थोड़ा ध्यान रखना है, किसी के जानवरों के मुंह ना लगे। अच्छी चीज़ है ये, इसको यूज़ करो और इसी को यूज़ करना है, गंदे कपड़े को यूज़ नहीं करना आज के बाद, ठीक है? एक दे दो, एक एक। आंटी आके ले लो आप। मैं ना सही की लगाते कैसे